कह दो हेलो हेलो। हेलो थोड़ा तेज बोलो भैया, हेलो। दादाजी का हेलो हेलो। अब बोलो हेलो। हेलो। आवाज आ रही? हाँ कान में लगाओ, आवाज आ रही? हेलो। इस तरफ के कान में लगाओ। हेलो। हाँ हेलो। हाँ दादाजी, कहाँ से बोल रहा है? हम हिंगोली से आए हैं। रेणुकापुर गांव हमारा है। मेरा नाम शेषराव रामराव कलंदर, रेणुकापुर तालुका वसमत जिला हिंगोली है। वहाँ के हम रहने वाले हैं। हिंदी पढ़ लेते हो? पढ़ते पढ़ो। राष्ट्र का भला सब पर कृपा हो, देश का कल्याण चाहते हैं, घुटनों में दर्द रहता है, घर में कलेश की समस्या बनी हुई है, बच्चों में लड़ाई हो रही है, एकता नहीं है बेटों में, ऐसी अर्जी लेकर के आए हो, लेकिन प्रथम रूप से राष्ट्र के हित की अर्जी लगाने आए हो। क्या सही है? माइक से बोलो। सच चाहिए। बराबर। बराबर। देश के